हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल टॉपर स्ट्रीक पर। आज ये एक ही लेटेस्ट और बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन है यहाँ जो जारी हुई है, वो ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हुई है। सभी आरआरबी जोन के और रेलवे ग्रुप डी और एलपी टेक्नीशियन के परीक्षा संबंधित जो डेट है और उसकी जो स्क्रूटनी हो रही थी उससे संबंधित है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल करके आ रही है और एक खुशी की बात है कि इतनी जल्दी सरकार ने एक्शन लिया है और वो नोटिफिकेशन ऑफिशियली जारी कर दिया है और बिल्कुल ही आज किया है, लेटेस्ट है। तो वो नोटिफिकेशन मैं आपको दिखाऊंगा और दिखाऊंगा कि उसमें क्या लिखा हुआ है, किस तरह की बात है। तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। 2 से 3 मिनट का वीडियो है, तो ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं है। और ये जानकारी आप लोगों के लिए, अगर आप लोगों ने फॉर्म भरा है और आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो ये जानकारी आप लोग को जाननी ही जाननी है। लेकिन उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा आगे बढ़ने से पहले कि प्लीज़ अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड बटन दिख रहा होगा, आप लोग जाके रेड बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही वीडियो और जानकारियाँ मिलती रहे। तो आइए आ जाते हैं उस नोटिफिकेशन पे। जो जैसा आप देख रहे हैं कि मैं यहाँ पे आरआरबी अहमदाबाद की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर हूँ और यहाँ पे आप जब थोड़ा सा नीचे आएंगे स्क्रॉल करके तो यहाँ पे आपको एक चीज़ दिखाई देगा। देखिए आप, ये न्यू है बिल्कुल और नई नोटिफिकेशन है ऑफिशियली। तो मैं देख लेता हूँ कि इस नोटिफिकेशन में क्या है और आपको भी साथ साथ दिखाता हूँ, पढ़ के बताऊँगा ये किस तरह की नोटिफिकेशन है और किस तरह की इन्फॉर्मेशन इसमें है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं यहाँ पर, जहाँ पर लिखा हुआ है कि इंटरिम नोटिस 2 for the candidate of CEN 01 2018 and CEN 02 2018। तो एलपी टेक्नीशियन और ग्रुप डी दोनों के लिए है। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। तो जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोड होगा, थोड़ी देर लेगा। हाँ, तो हमारे पास ये डाउनलोड हो गया। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स। तो इस तरफ से, और ये इंटरिम नोटिस 2 है। पहली नोटिस आपको पता है कि मई में आई थी 31 मई को, और ये दूसरी नोटिस है जो आज आई है बिल्कुल। और ये जो है नोटिस है, देखिए आप, लिखा हुआ है लेवल 1 एंड लेवल 2 दोनों के लिए है। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि इट वाज एडवाइज इन द प्रीवियस नोटिस डेट एप्लीकेशन स्क्रूटनी वाज इन प्रोसेस फॉर बोथ द सीएंस, यानी जो असिस्टेंट लोको पायलट है उसके लिए भी और जो ग्रुप डी लेवल का है उसके लिए भी। अब आगे देखिए पैराग्राफ में लिखा हुआ है इन कंटिन्यूअस ऑफ डेट नोटिस इट इज़ नाउ एडवाइज डेट एप्लीकेशन स्क्रूटनी इज़ इन फाइनल स्टेट। यहाँ देखिए लिखा हुआ है इट इज़ नाउ एडवाइज डेट एप्लीकेशन स्क्रूटनी इज़ इन फाइनल स्टेजेस एंड इज़ लाइकली टू बी कम्प्लीटेड बाई फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखेंगे लिखा हुआ है कि स्क्रूटनी जो है फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में कंप्लीट हो जाएगा, यानी अगले हफ्ते। और देयर आफ्टर, यहाँ देखिए लिखा हुआ है देयर आफ्टर द स्टेटस ऑफ द कैंडिडेट्स विल बी अपलोडेड ऑन द वेबसाइट ऑफ ऑल द आरआरबीज। और उसके बाद जो स्टेटस होगा फाइनल कि किसका फॉर्म रिजेक्ट हुआ, किसका नहीं हुआ, किसका एक्सेप्ट हुआ, तो वो वेबसाइट पे ऑफिशियली आएगा। उसके बाद देखिए यहाँ रिटन एग्ज़ाम के बारे में लिखा हुआ है। आप यहाँ पे देखिए, पूरा पढ़ के मैं बताता हूँ कि कंप्यूटर बेस्ड रिटन टेस्ट फॉर असिस्टेंट लोको पायलट टेक्नीशियन एंड लेवल 1 पोस्ट आर लाइकली टू कमेंस इन अगस्त सितंबर। ये एक तरह से क्लियर हो गया है कि अगस्त सितंबर में एग्ज़ाम हो जाएगा। जुलाई के पहले हफ्ते में स्क्रूटनी कंप्लीट होगी, अगस्त सितंबर में एग्ज़ाम होगा और एग्जैक्ट डेट विल बी एडवाइज्ड थ्रू आरआरबीज वेबसाइट इन ड्यू कोर्स। और थोड़े ही दिनों में जो एग्जैक्ट डेट है, यानी कौन सी तारीख में एग्ज़ाम होगा अगस्त या सितंबर के, वो आपको हाँ बता दिया जाएगा। उसके बाद देखिए कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू रिफर ओनली टू ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ आरआरबी। और ये वेबसाइट दे दिया है उन्होंने, आरआरबी अलग अलग आरआरबी जोन के लिए अलग अलग वेबसाइट दे दिया है। तो ये एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन थी जो मुझे लगा आप लोगों के साथ शेयर करनी चाहिए और ये जानना भी चाहिए था, क्योंकि यहाँ पे एग्ज़ाम डेट को लेकर के बहुत ही बड़ी खबर है कि ये देखिए कि ये फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो जाएगा स्क्रूटनी जुलाई के, और उसके बाद जो एग्ज़ाम हो सकता है वो हो सकता है अगस्त सितंबर 2018 में। तो ये इंपॉर्टेंट नोटिस थी। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आए तो प्लीज़ एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूँगा कि ऐसी ही नोटिफिकेशन जानकारियाँ पाने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो थैंक यू वेरी मच।